الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد قال الله تعالى في كلامه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين صدق الله العظيم. بزرگان محترم، آج ہم نے تراویح میں سورہ آراف کی آیتوں کو سنا. سورہ آراف مکی سورت ہے. مکی سورت میں توحید، رسالت، آخرت کے مضامین ہوتے ہیں. آج جو سورت تلاوت کی گئی اس کے اندر بھی انہی مضامین تھے. ان میں رسالت کو بہت واضح کیا گیا. کل کی سورت میں توحید کے مضامین زیادہ تھے، آج کی سورت میں رسالت یعنی نبیوں کے واقعات اللہ تعالیٰ نے واضح کیا، اسی کے ضمن میں آخرت کا بھی تذکرہ آیا. یہ تینوں بنیادی عقائد ہیں، بنیادی چیزیں ہیں. جب تک ان تینوں کو نہیں مانے گا آدمی کا ایمان مکمل نہیں ہوگا. اللہ کو ماننا ہے، اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ہمارے نبی سے پہلے جتنے نبی آئے تمام نبیوں کو ماننا ہے. قرآن پاک کے اندر حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام جو سب سے پہلے انسان، سب سے پہلے نبی تھے، ان کا بھی تذکرہ ہے. اسی طرح بے شمار نبیوں کا تذکرہ ہے. حساب سے دیکھا جائے تقریباً 25 نبیوں کے نام کے ساتھ تذکرہ آئی. خود اللہ قرآن میں کہتا ہے ہم نے بعض کا تذکرہ کیا، بعض کا تذکرہ نہیں کیا. کتنے نبی آئے صحیح تعداد اللہ ہی کیوں معلوم. ایک روایت میں 1,24,000، بعض روایت میں اس سے زیادہ کی بھی قبر ملتی ہے. تو نبی اللہ کے پیغام کو لاتے تھے، نبی کے واقعات کو اس امت میں اس لیے بتایا، یہ بتانے کے لیے جس طرح نبی آئے، نبی کا لوگوں نے ساتھ دیا تو اللہ نے اس نبی کو، ساتھ دینے والوں کو کامیاب کیے. اسی طرح آخری نبی آئے ہیں، جو ان کا ساتھ دیں گے اللہ ان کو کامیاب کرے گا. جس طرح نبی کے مخالفت کرنے پر اللہ نے ان کو ہلاک کیا، ان پر پریشانیاں آئی، اسی طرح اگر تم نبی کا ساتھ نہ دو گے تمہارے ساتھ بھی یہ واحلات، یہ واقعات پیش آئیں گے. چنانچہ حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ مختصراً آیا، جو قوم عاد کی طرف بھیجے گئے، اور آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا کچھ تفصیلی واقعہ اللہ نے یہاں پر بیان کیا. اس سے پہلے سورہ بقرہ کے اندر بھی اور اسی طرح دوسرے جگہوں پر بھی آیا، آج کی سورت کے اندر بھی آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ آیا. سب سے پہلے انسان، سب سے پہلے نبی بھی تھے. اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنی قدرت سے، اپنے ہاتھوں سے ان کا مجسمہ بنائے. جب تیار ہو گیا، اللہ انسان کی اہمیت، عظمت کو بتانے کے لیے فرشتوں سے کہا کہ ان کے لیے تعظیمی سجدہ کرو. کسی اللہ کے علاوہ کسی کے سامنے سجدہ کرنا جائز نہیں. یہاں چونکہ اللہ ہی کا حکم ہے، حکم کو بجا لانا ضروری ہے. چنانچہ فرشتوں نے سن کر سجدے میں پڑ گئے. ان فرشتوں میں ابلیس بھی تھا، تھا تو جن میں سے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اسے فرشتوں کے ساتھ رکھا تھا. اللہ کی مصلحت، حکمتیں ہیں، اللہ کو پورا نظام چلانا تھا. اب اس نے انکار کیا. یہ شیطان کا انکار کرنا اس کی ذاتی طاقت کی وجہ سے نہیں ہے، اللہ کا نظام ہے. اس نے کہا کہ مجھے آگ سے پیدا کیا گیا ہے اور اس انسان کو مٹی سے اونچی نسبت والی گھٹیا چیز کے سامنے کیسے جھکے گا. ابا واستکبرا، انکار کیا، تکبر کیا. تو اللہ تعالیٰ نے اس کو مردود ٹھہرایا،
यानी अल्लाह ताला ने उसको वहां से थुत्कार दिया। अब आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए, अल्लाह ताला ने उनको 60 हाथ वाली जिस्म अता फरमाया, बहुत लंबे थे, बहुत खूबसूरत थे। जन्नत में तन्हा रहे तो अल्लाह ताला ने हव्वा रजी अल्लाह ताला अन्हा अलैहिस्सलाम भी बरकतन कह लेते हैं, वरना कोई औरत नबी बनाकर अल्लाह ने किसी को नहीं भेजा, नबी मर्द ही में से आए। खैर, आदम और हव्वा रहने लगे। अब अल्लाह ताला का निज़ाम था कि उनको दुनिया में लाना था, अब वहाँ से निकालने के लिए शैतान को सबब बनाया। अब शैतान इन लोगों को वरगलाया, उनके अंदर कहा कि तुम्हें जिस दरख्त से खाने से रोका गया है, अल्लाह ने कहा जन्नत में जो चाहे खाओ पियो, मगर ये एक दरख्त के करीब ना जाना। वो दरख्त कौन सा है? मुख्तलिफ मुफसरीन अलग अलग बात कहते हैं। मशहूर कौल है कि गंदुम का दरख्त था, गेहूँ का दरख्त था, बस दूसरे रिवायात भी आते हैं। अब शैतान कहा कि तुम मोहसिन की शक्ल में आकर ये खा लोगे, तुम जन्नत में हमेशा रहने वालों बनोगे, अल्लाह के मुकर्रब हो जाओगे। आदम अलैहिस्सलाम को बहकाया, जब वो बहकाए में नहीं आए तो हव्वा की तरफ आया। आखिर दोनों से गलती हुई, उस अनाज को जिसको खाने से रोका था खा लिए, खाना था, उनका लिबास उतर गया। जन्नत में अल्लाह ने जो लिबास दिया था वो अपने आप को शर्मगाह को छुपाने के लिए पत्ते वगैरह इस्तेमाल करने लगे। जब लिबास का तस्किरा आया तो अल्लाह ने कहा लिबास तक्वा खैर, ये कहे जाहिरी लिबास ये भी बेहद ज़रूरी है, सतर का छुपाना ज़रूरी है, तकवा का लिबास, खौफ खुदा, आखिरत की फिक्र, ये बहुत बड़ी चीज़ है, बहुत अहम चीज़। फिर अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा दोनों को ज़मीन में डाल दिया, शैतान को भी ज़मीन में डाल दिया, आदम को भी, हव्वा को भी। मशहूर कौल के मुताबिक आदम अलैहिस्सलाम पुराना हिंदुस्तान, जिसमें श्रीलंका हिंदुस्तान के अंदर शामिल था, श्रीलंका में आदम अलैहिस्सलाम उतरे, आदम अलैहिस्सलाम उतरे, हव्वा को दूसरी जगह में डाला गया। अब दुनिया के अंदर तीन ही आदमी, दुनिया तो उससे पहले अल्लाह ने कायम कर दिया, यानी पहाड़े बना दिए, दरख्ते बना दिए, हवा पानी पूरा निज़ाम कर दिया था, उसके बाद इन लोगों को भेजा था। ये जो स्कूल वगैरह में बच्चे पढ़ते हैं, बस जगह पढ़ाया जाता है, नौज़ुबिल्लाह के बंदर इंसान बना है, कि इंसान की इब्तिदा बंदर से है, एकदम गलत है, इस्लामी अकीदे के खिलाफ है। कभी बंदर इंसान नहीं बना, इंसान बंदर नहीं हुआ, बंदर बंदर ही है, इंसान इंसान ही है। हाँ, वो जो इंसान अल्लाह के अजाब के एतबार से बंदर बना दिए गए, बास को सुअर बना दिए गए, बास को बंदर बना दिए गए, उनमें से बास का बनी इसराइल का आज भी तस्किरा आया था, अल्लाह के हुक्म हफ्ते के दिन खाने से, यौम उस्सब्त से कहते हैं कि मछलियां पकड़ने से रोका गया था, उन लोगों ने नाफरमानी की, अल्लाह ने उनके चेहरे को बंदर के बना दिए, सुअर खंजीर के बना दिए। जब अल्लाह का अजाब आता है, तीन दिन के अंदर अजाब के बाद वो आदमी, वो जो शक्ल बदला है, मस्क हुआ है, खत्म हो जाता है, उसकी नस्ल नहीं चलती। ये जो बंदर है ये एक मखलूक है, चुनाचे इंसान पहले इंसान ही बनाकर भेजा गया, पहले इंसान पहले नबी भी थे। अब दुनिया के अंदर एक तरफ हव्वा रो रही हैं और इधर आदम अलैहिस्सलाम रो रहे हैं। आखिर आदम अलैहिस्सलाम के दिल में ये अल्फाज अल्लाह ने डाला, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तगफिर लना व तरहमना लनकूनन मिनल कासिरीन, या अल्लाह मैंने जुल्म किया अपने आप पर, या अल्लाह तेरे अलावा कौन माफ़ करने वाला है, तू माफ़ नहीं करेगा तो कौन माफ़ करेगा। बस कुरानी दुआएं बहुत कुर्बत वाली होती हैं, जैसे ये एक दुआ है आदम अलैहिस्सलाम की दुआ, इसे कहा जाता है अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम हव्वा अलैहिस्सलाम को अरफा के मैदान में, जो मक्कतुल मुकर्रमा में है, जबल रहमत के पास, अरफा के पास जो आज भी एक सुतून है जबल रहमत जिसे कहते हैं, वहाँ पर अल्लाह ताला ने दोनों को मिलाया। फिर इंसान की इब्तिदा वहाँ से शुरू हुई, आदम अव्वा से मिले, और हर हमल में एक लड़का एक लड़की पैदा होती थी, अल्लाह ताला ने दुनिया को फैलाया।
आदम अलैहिस्सलाम को आदम अव्वल इसलिए कहते हैं कि आदम अलैहिस्सलाम से लेकर नूह अलैहिस्सलाम तक जितने औलाद थे वो आदम अलैहिस्सलाम के थे। नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में ज़बरदस्त तूफ़ान आया, अल्लाह ने आसमान से ज़मीन से पानी निकाला, पूरी दुनिया के अंदर तब्दीली आ गई, पानी ही पानी, सारे इंसान ख़त्म हो गए, सिर्फ़ वो लोग बचे जो कश्ती में बैठे थे। इसी वजह से नूह अलैहिस्सलाम को आदम सानी कहा जाता है। अगरचे आदम अलैहिस्सलाम के औलाद में नूह अलैहिस्सलाम हैं, लेकिन दूसरी नस्ल के लिए अल्लाह ने नूह अलैहिस्सलाम के मानने वालों को चुना था, इसलिए उनकी तरफ भी मंसूब करते हैं। फिर यही लोग दुनिया में फैले, जब नाफरमानी फिर आई तो अल्लाह ने नूह अलैहिस्सलाम के बाद कौम आद में हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने नबी बनाकर भेजा। वो कौम के पास आए, ईमान की यकीन की दावत दिए। नूह अलैहिस्सलाम के आने से पहले ही दुनिया में बुत परस्ती थी। नूह अलैहिस्सलाम हक की दावत लेकर आए थे, बहुत कम लोग ईमान लाए, वही बचे थे। फिर चंद जमाने के बाद, कितना अरसा अल्लाह ही जाने, फिर जब बुत परस्ती आई तो हूद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने नबी बनाकर भेजा, उसका भी तस्किरा आया। इसी तरह हजरत शोएब अलैहिस्सलाम का भी तस्किरा आया। हजरत शोएब अलैहिस्सलाम मदियन की तरफ नबी बनाकर भेजे गए थे। उनकी कौम की बुराइयों में से एक बड़ी बुराई, नाक तोल में कमी करते थे, सही माप नहीं करते थे, कई गुनाहों में से ये एक गुनाह उनके अंदर वाज़े तौर से थी। शोएब अलैहिस्सलाम ने जो जो बुराइयां थी उस बुराइयों के खिलाफ और नाप तोल में कमी के खिलाफ दावत दिए। ईमान लाने वाले बहुत कम थे, ना लाने वाले, जिसे हर नबियों के साथ हर ज़माने में हुआ, इसी तरह शोएब अलैहिस्सलाम के ज़माने में हुआ। शोएब अलैहिस्सलाम के ज़माने के बाद, उसी ज़माने में शोएब अलैहिस्सलाम जब बुढ़ापे की हालत में पहुँचे, इधर मिस्र में अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम को नबी बनाया था। मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में जो बादशाह था, पूरे वाक़ियात की तरफ मुझे जाना नहीं है, जिसके महल में परवरिश पाकर बड़े हुए थे, उसने खुदाइयत का दावा किया था फिरौन ने, आखिर अल्लाह ताला ने उसे मुख्तलिफ अजाबात दिए। बनी इसराइल की वो ना मानने की वजह से, बनी इसराइल की मुखालिफत करने की वजह से फिरौन की कौम को किबती कहते हैं। किबती पर अल्लाह के अजाबात आए, उनमें से चंद अजाब का तस्किरा हुआ, जैसे तूफ़ानी अजाब आया, यानी तूफ़ान ही तूफ़ान शुरू हो गया। फिरौन और उसकी कौम मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए, माफ़ी मांगे कि अल्लाह से दुआ मांगो कि अजाब हट जाए, तो मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह की तरफ मुतवज्जा हुए, वो अजाब हटा। इसी तरह जफादी कहते हैं मेंढक का अजाब, हर तरफ मेंढक ही मेंढक, पूरी कौम परेशान हो गई। फिर मूसा अलैहिस्सलाम दुआ किए तो वो अजाब खत्म हुआ। इसी तरह कुम्मला कहते हैं जू का अजाब, हर तरफ जू ही जू, जू ये बेशुमार, हद से जायद कोई चीज हो जाए आदमी बर्दाश्त नहीं कर सकता। इसी तरह टिड्डियों का अजाब, टिड्डी एक छोटी सी मखलूक है जो नस्लों के नस्ल को, काश्तकारी को ख़त्म कर देती है। फिर मूसा अलैहिस्सलाम दुआ किए तो अल्लाह ने उस अजाब को हटाया। इसी तरह खून का अजाब, यानी फिरौन और उसके लश्कर वाले खाने के लिए कोई चीज़ उठाते तो वो खून बन जाता था, पानी पीने के लिए उठाते तो खून में बदल जाता था। फिर माफ़ी मांगे, तौबा किए तो अल्लाह ने वो अजाब को हटाया। बहुत मोहलत दी अल्लाह ताला ने किबतियों को, फिरौन को, आखिर नाफरमानी हद से ज़्यादा बढ़ गई तो अल्लाह ताला ने फिरौन और उसके लश्कर को पानी में गर्क करके इबरत बना दिया। ये वाक़ियात कुरान में इसलिए ज़िक्र है कि इससे इबरत हासिल करें, इससे नसीहत हासिल करें। आखिरत का अकीदा बुनियाद अकीदा है। कुरान में तौहीद का भी तस्किरा, रिसालत का भी तस्किरा है, लेकिन आखिरत के मजामिन को खोल खोल कर बयान किया गया है। मक्की आयतों में इसलिए के मक्के वाले अव्वलीन मुकातब हैं, वो तौहीद को तो मानते थे,
यानी अगरचे शिरक करते थे, शिरक के साथ अल्लाह को भी खुदा बनाए हुए थे, अल्लाह को भी खुदा कहते थे, अल्लाह के नबी का इनकार नहीं कर सकते थे, अल्लाह के नबी की जिंदगी उनके सामने थी, आपके अखलाक आपके किरदार उनके सामने थे, इनकार करते थे, तन्हाई में कहते थे ये झूठा नहीं हो सकता था। अब आखिरत का अकीदा उनके समझ में नहीं आता था कि मरने के बाद हम कैसे दोबारा जिंदा होंगे, कैसे हमें उठाया जाएगा। उसी मजामीन को कुरान ने खोल खोल कर बयान किया है मुख्तलिफ अंदाज से, जिस तरह बंजर जमीन में पानी बरसती है, बारिश होती है, जिस तरह वहां से उगता है, इसी तरह कई वाकियात मिसालों के जरिए अल्लाह ताला ने बताया मरने के बाद दोबारा उठाया जाएगा। उठाए जाने के बाद लोग छन किस्मों में तकसीम होंगे, नेक आमाल करने वाले जन्नत में जाएंगे, गुनाह करने वाले जहन्नम में जाएंगे। बाज लोग जिनके नेक आमाल और गुनाह बराबर होंगे, यानी इतना नंबर नहीं लिए कि वो जन्नत जा सके, कम नंबर भी नहीं लिए कि जहन्नम पहुंचे, एकदम बॉर्डर में, अगर ये एक नेकी भी मिल जाए तो जन्नत चले जाएंगे, ये गुना भी हो जाए यानी कोई नेकी उनसे छीन ले किसी दुनियाई मामलात की वजह से, वो जहन्नम जाने वाले बनेंगे। दरमियान में जो फंसेंगे उनको आराफ कहते हैं, अल्लाह उनको जन्नत में भी नहीं रखेगा, जहन्नम में भी नहीं रखेगा। आज सूरह आराफ हमने सुना, आराफ क्या है? गुलिस्तान एक किताब है, शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह उसे मिसाल से समझाते हैं, ऐसे रतुरा नान जवी खुश न नुमायत माशूक मनस आँ के बनजदी के तू जिश्तस। एक आदमी पेट भरकर खा लिया है, अब उसके सामने बहुत बढ़िया बिरयानी बहुत उम्दा चीज़ें लाकर रखेंगे, वो खाने के लिए तैयार नहीं होगा क्योंकि पहले से पेट भरा है। लेकिन एक आदमी एकदम भूखा प्यासा है, एकदम भूखा प्यासा है, खाने के लिए उसे कई दिन से नहीं मिला, सूखी रोटी भी रखेंगे उसके लिए वही बहुत बड़ी चीज हो जाएगी। हालात के बाद परेशानी के बाद नियामत की कदर होती है। तो आराफ ऐसी जगह है ना, वो जहन्नम है, जहन्नम तो अल्लाह का जेल खाना है, कैद खाना है। अगर जहन्नमी को निकाल कर आराफ में डालेंगे तो वो उसके लिए जन्नत हो जाएगा, यानी उतना सुकून पालेगा। जहन्नम इस कदर सजा की जगह है, अगर किसी जन्नती को निकाल कर आराफ में रखेंगे वही उसके लिए दोजख बन जाएगा। जन्नत की नियामतों को देखने के बाद मामूली जगह पर नहीं आएगा, यानी एक आदमी मामूली घर में रहता है, मामूली फैन में रहता है, फैन भी नहीं है शीट में रहता है, आदत हो जाती है। कोई आदमी एकदम एसी में बहुत सहूलत के रहने वाला को उस जगह में रखेंगे जो वहां रहने वाला उसका आदि होगा, उसको रहने के लिए नहीं होगा क्योंकि वो नियामत का पला हुआ, थोड़ी सी तकलीफ भी उसे बहुत ज्यादा मालूम होगी। उसी को आगे फरमाते ही हूरान बिहिश्तीरा आराफ दोज़ख़, जन्नत के जो हूर हैं उनके लिए आराफ दोज़ख है। अस दोज़खिया पुर्स दोज़खियों से पूछो आराफ बिहिश्त, जन्नत हो जाएगा आराफ किसके लिए? दोज़खियों के लिए। खैर अल्लाह ताला हमें जन्नती आमाल करने की तौफीक अता फरमाए। जन्नत अल्लाह का मेहमान खाना है, जहन्नम अल्लाह का कैद खाना है। जो लोग यहाँ भी नहीं वहाँ भी नहीं फंस जाते हैं उन लोगों को आराफ पे रखा जाएगा, आखिर में वो लोग भी जन्नत पहुँच जाएंगे। चंद दिन भी जन्नत से दूर रहना, जहन्नम के करीब रहना, जहन्नम की हवाएं भी आती हैं गर्मी, जन्नत की ठंडी भी हवा आती, कभी इस उम्मीद में कभी इसी उम्मीद में, वो भी बहुत परेशानी का आलम होता है। अल्लाह ताला अपने तरफ से फिर नबियों की या किसी की सिफारिश की वजह से जन्नत पहुँच जाएंगे। तो आराफ उस जगह को कहते हैं जो जन्नत और जहन्नम के दरमियान में होता है। आखिर रकात में हमने आयत सजदा को सुना, कुरान पाक में 14 मकामात ऐसे ही, उसके पढ़ने से या सुनने से, हम पढ़े या कोई पढ़े दूसरा सुने तो पढ़ने वाले पर भी सजदा वाजिब है, सुनने वाले पर भी सजदा वाजिब है। अगरचे उसे मालूम नहीं है कि आयत सजदा है तब भी वाजिब हो जाएगा। वाजिब का माना जरूर करना है,
कुरान पाक मसलन कोई ख़त्म करता है तो उसके ऊपर 14 सजदे वाजिब होंगे। सबसे अफजल और बेहतर तरीका ये है, कुरान पढ़ते हुए आयत सजदा आए, कुरान बंद करके खड़े होकर अल्लाहु अकबर कह के सजदे में चले जाए। इसमें ना तकबीर तहरीमा है ना ही सलाम है, सिर्फ सजदा में, या बैठे बैठे भी सजदा कर सकते हैं, कुरान बंद कर दे सजदा कर ले, या फौरन ना कर सके कुरान पढ़ने के बाद, आयते सजदे आया उसके बाद भी हम कुरान पढ़ लिए, बाद में सजदा करना चाहे बाद में भी सजदा करने की गुंजाइश है, लेकिन करना ज़रूरी है वरना कज़ा के तौर पर रहेगा। लेकिन नमाज की हालत में आयते सजदा आए तो फौरन करना पड़ेगा। अगर आयते सजदा आया और सजदा नहीं किए, ऐसे ही दूसरी आयत पर चले गए, तीन चार आयत पर आगे बढ़ गए, तो वो सजदा हमारा जिम्मा रहा, अब उसकी कज़ा भी नहीं, गुनाह के अलावा अल्लाह से माफ़ी मांगने के अलावा कोई नहीं, क्योंकि नमाज का सजदा नमाज के बाहर भी नहीं कर सकते। आयत सजदा खासकर जुमे में आयत सजदा हम सुनते हैं, अगर हम हाउस में हो या मस्जिद के अंदर आ रहे हो, जैसे ही वो आयत सजदा सुन लिए, उसी रकात में मिल ले, उसी रकात में मिल ले, उस सजदे में आ जाए ठीक है, या सजदे के बाद उसी रकात में मिल ले तब भी रकात मिल जाए तो सजदा मिल गया है। अगर उस रकात के बाद हम आए आयते सजदा सुन लिए, तो नमाज से पहले या नमाज के बाद वो जो सजदा सुने उसको करना ज़रूरी है, वाजिब है। सजदा आयत औरतों पर नापाक होने की हालत में वाजिब नहीं होगा, वो शरीय एतबार से उनको रुकावट है। इसके अलावा मर्द अगर नापाक है, अगर आयत सजदा सुन लिया तो उस पर वाजिब हो जाएगा, उस वक्त वो सजदा नहीं कर सकता, लेकिन पाक होने के बाद सजदा करना ज़रूरी होगा वरना गुनहगार होगा। एक ही आयत को कोई याद करने के लिए बार बार पढ़ता है, एक ही जगह बैठ कर जैसे हुफाज याद करते हैं, तो सजदा भी नहीं किया है, कई मरतबा पढ़ने से ये एक ही आयत को बार बार पढ़ने से एक ही सजदा वाजिब होगा। अगर आयतें बदलें या जगह बदल बदल कर पढ़ें, जितनी जगह बदलेंगे जितनी आयतों को बदलेंगे उतना सजदा वाजिब होगा। आयत सजदा को पढ़ना और फिर सजदे के खास मकाम को छोड़ देना काहिली सुस्ती करके सजदे की वजह से बहुत बुरी बात है। अलबत्ता हम थोड़ा बुलंद आवाज़ से कुरान तिलावत कर रहे हैं, एक दो आदमी बाजू बैठा भी है, ऐसे मौके पर आयते सजदा आए तो तिलावत को आहिस्ता कर लेना है, हो सकता है वो सजदा करे या ना करे, या उसे मालूम हो या ना हो, उसके ऊपर वाजिब ना हो। आयते सजदों सजदा को पढ़कर, मसलन 14 आयते सजदा है, 14 आयते सजदा को पढ़कर 14 सजदा करके दुआ करते हैं तो दुआ मुस्तजाब में से लिखा है, चूँकि अहम मकामात हैं उसमें सजदे का हुक्म दिया गया है, या बाज ने सजदे से इनकार किया, हम सजदे में पढ़ रहे हैं बहुत अहम मकाम है, 14 आयते सजदा को एक मजलिस में पढ़ें, फिर 14 सजदा कर लें, फिर दुआ करें तो दुआ कबूल होती है, इसकी फजीलत आई है। और भी मुख्तलिफ इसके मसाइल हैं, खुलासा ये है कि सबसे पहले आयते सजदा भी आया, कुरान में सुनने वाले पढ़ने पर वालों पर सजदा वाजिब होता है। अल्लाह से दुआ है अल्लाह ताला कुरान पाक का नूर अता फरमाए, कुरान पाक को समझ कर पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा अंतस सलाम व मिनकस सलाम, تبارك يا ذا الجلال والإكرام، اللهم بارك لنا في رمضان، وفقنا بالقيام والصيام وتلاوة القرآن، آناء الليل وأطراف النهار، اللهم سلمنا لرمضان، وسلم رمضان لي، وتسلمه منا متقبلا، لا إله إلا الله العليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين، أسألك موجبات رحمتك، وعزائم مغفرتك، والغنيمة من كل بر، والسلامة من كل إثم، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا همّا إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا رحمته، يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، سبحان الله وبحمده.